हेलो गाइस, हाउ आर यू। मैं लेकर आया हूँ पेन। आप देख सकते हो इसमें क्या क्या रिवाइंड किया हुआ पेन है। इसमें यहाँ से कनेक्शन दिया हुआ है। 4 वायर का कनेक्शन है। चारों वायर यहाँ से होकर इधर निकलते हैं और इधर निकल कर लाल दो रेड वायर है और दो ब्लैक वायर है। इस तरह का पेन आते हैं। मैं हमको अगर इसको बनाना हो तो इसमें क्या क्या मटेरियल लगता है, कैसे पेन का स्पेयर पार्ट आता है, मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों, आप देख सकते हो ये पेन का नीचे का हिस्सा हैगा। इसको ऐसे यहाँ पर बेरिंग दिया रहता हैगा। बेरिंग को इस तरह से फिटिंग करना है। और दूसरा हिस्सा ये प्लेट आता है गोल रिंग, वो इस तरह से यहाँ पर साइड से फिटिंग होता है। देखो दोस्तों, और इससे यहाँ पर फिटिंग होता है। तो फिटिंग करने के लिए यहाँ बेरिंग का होना जरूरी है दोस्तों। दोस्तों इस बेरिंग को यहाँ पर फिटिंग करना है। ये यहाँ पर लगेगा इस तरह से। ये जो हिस्सा है ये बाहर की ओर लगेगा। इसी तरह दोस्तों फिटिंग होता है ना। यहाँ पर तीन सबसे है छोटे छोटे। तो वायरिंग को इधर से सुराख से निकालना है बाहर। बाहर निकाल के इसके